दिस व्हाट हैपेंस व्हेन यू डोंट हैव अ ट्राइपॉड और तुम लिटरली एक सीढ़ी पे लगा के शूट कर रहे हो. Okay, let me just remove the specs. इसके साथ मैं और 10 times worse दिख रही हूँ. And you guys must be watching this and be like, bitch, you're such a catfish. You know what? मैं हूँ, ठीक है, मैं हूँ catfish. मैं मानती हूँ मैं catfish हूँ. I know, like, मैं catfish से caviar बन जाती हूँ. मैं vegetarian हूँ. Don't ask me how I know so much about fishes. Okay, so I'm just gonna drop the most requested video of all time. Like, oh my god. Why I'm making this video? Well, because you know what? मैं अपनी पासपोर्ट पिक्चर खिंचाने जा रही हूँ, ठीक है. एंड आई वॉज लाइक कि काइली जेनर सबकी इतनी अच्छी पासपोर्ट फोटो आती है. आई वॉज लाइक मेरे को भी अच्छी पासपोर्ट फोटो चाहिए. आई वॉज लाइक यू नो व्हाट, मैं एक अच्छा ट्यूटोरियल बनाती हूँ, ठीक है, उससे एक वीडियो भी बन जाएगा. मैं पासपोर्ट क्यों बना रही हूँ, क्या मैं कहीं जा रही हूँ? नहीं, मैं कहीं नहीं जा रही. अभी देख रहा हूँ मेरे को थोड़े से ब्रेक आउट हो रहा है मेरे फेस पे, तो इसके लिए मैं स्किन केयर गर्ल बन चुकी हूँ. तो आई बिन यूजिंग दीज पील्स फ्रॉम डॉक्टर से. I have been using the extra gentle peel because you know what, मैं एक बहुत gentle baby हूँ. And then there's this high strength. तो जब basically बहुत घटिया मेरा period के time में use करती हूँ, जब मेरी बहुत ही worst हो जाती है skin. And I'm gonna show you how I use my gentle peel. So it has like 5% glycolic acid and lactic acid, which helps you exfoliate and it resurfaces your skin. It also has calendula extract, which soothes your skin, and pomegranate eye extract, which brightens your skin. So recently I have been obsessed with their extra gentle peel because you know what, they are far far better than a scrub, and like scrubs damages your skin, the physical scrubs, so peels are like a step further from that. For doing my makeup after I've like cleansed my face, I use this as a mask. So I take my peel, so I take like a few pumps of it in my hand, and then all I do is like I gently rub it along my hand, and then I just tap it on my skin like this. Okay, तो अब हम लोग ना 5-10 मिनट रुकेंगे, and then it will do its magic, and then we are going to wash it off. Okay, but I use their peel because they have the experience of 90 years in dermatology, and people like Sara Ali Khan also use that. Like, there are rumors like that. You know what? I'm just gonna follow whatever those celebrity people do because they have such amazing skin. और मेरे को भी चाहिए यार. I just washed my face, and you know what? I look glowy. I look like as if I've had like a full-on facial, mehenga facial, which I cannot afford. So इसलिए मैं ये करती हूँ. So you know, whatever works. Okay, so now we have done the skincare and all the beauty girls shit. Now I'm gonna do the proper makeup. So what I'm gonna do is, I take petroleum jelly. ठीक है. I apply petroleum jelly a lot because a lot of models do, and I just follow whatever जो भी दूसरी models करती हैं. I've heard Hailey Bieber says to apply Vaseline under your eye before sleeping. तो dark circles नहीं देते. मैं ये करती हूँ रोज, but कुछ फ़ायदा नहीं है क्योंकि मैं सुबह के 4 बजे सोती हूँ और मैं शाम के 4 बजे उठता हूँ, क्योंकि मेरी स्किन बहुत अनइवन है. थैंक यू मदर. सो व्हाट आई डू इज आई अप्लाई कलर करेक्टर. नाउ यू मस्ट बी थिंकिंग आई लुक लाइक अ क्लाउन. ठीक है, आई नो आई डू लुक लाइक अ फकिंग क्लाउन व्हाइल डूइंग दिस. ठीक है, मैंने ना एक्चुअल कलर करेक्टर खरीदा नहीं है क्योंकि मेरे पास इतने पैसे नहीं है कलर करेक्टर खरीदू. ओके, नाउ आई वांट अप्लाई फाउंडेशन टू माय फेस. ठीक है, एज यू कैन सी आई हैव 3 फाउंडेशन. ये वाला मेरे स्किन टोन का है, ठीक है, बट बाकी दो मैं यूज़ करती हूँ कंसीलर के लिए, क्योंकि मैंने कंसीलर खरीदा नहीं हुआ तो मैं फाउंडेशन ही लगा लेती हूँ कंसीलर के. सो आई जस्ट अप्लाई फाउंडेशन रैंडमली. आई जस्ट लाइक अप्लाई पम्प्स ऑफ इट, क्योंकि मेरा मानना है जितना भी फेस पे कवर हो जाए उतना हो जाए. आई डोंट केयर. तो फिर मैं हाथ से ब्लेंड करती हूँ फाउंडेशन. में हाथ से ब्लेंड करके क्या होता है ना, प्रोडक्ट बचता है कि ना उस स्प्रेड हो जाता है हाथ से. और ब्रश और ब्लेंडर में ना बहुत लोग ब्लेंडर वही प्रोडक्ट चूज लेता है, तो इसके लिए मैं हाथ से पहले ब्लेंड करती हूँ हमेशा हर चीज़. ठीक है, मैं भी आ रही हूँ, मेरे को पैसे बचाने जा रहा था. मैं लिटरली मेरे फ़ोन में देख के मेरा मेकअप कर रही हूँ, तो इसके लिए मैं ऐसी झूम बराबर सीन हो रहा है यहाँ पे. अब जब मेरा थोड़ा फेस पे स्प्रेड हो गया है, आई टेक अ ब्रश एंड आई ब्लेंड इट आउट so that I look like an actual human. And it's all done. मैं खुद को देख नहीं पा रही हूँ, मेरे को लिटरली चश्मा है और मैं एकदम बस अंदाज बराबर अपना मेकअप कर रही हूँ. मेरा ये है, मेरा मेकअप इधर कर रही हूँ मेरे फ़ोन पर देख, बिकॉज ऐसे मेरा बाथरूम में क्यूट लग रहा है. आई थिंक क्यूट लग रहा है, अगर नहीं भी लग रहा है तो कुछ बोल दो क्यूट लग रहा है. फॉर्म गाइस, आई लिटरली ब्रोक माई फाउंडेशन, पूरा कांच कांच हो गया है. बट आई एम नॉट गोइंग टू थ्रो दिस. ओके, आई डोंट केयर इफ इट्स ब्रोकन. ठीक है, लाइफ में बहुत ऑलरेडी बुरा है, एक छोटा सा कांच टूटने में कुछ ज़्यादा और दुखड़े नहीं हो जाएंगे. ठीक है, नाउ द बिगेस्ट स्टेप.
जो लाइक हमेशा लोग मिस कर देते हैं. इट इज़ सो इम्पॉर्टेंट कि आप ना अपने यहाँ पे क्या बोलते हैं इसको, ये पार्ट में आप अपना अच्छे से एकदम फाउंडेशन लगाओ. ये करते ही नहीं है मैं एकदम, तो मैं शॉक करती हूँ. मैं बोलती करो भाई इधर लगाओ ठीक है, तो ही ये स्ले, तो ही इट गिव्स अ स्ले मामा सीता लुक. ऑल्सो अपने नोज पे फाउंडेशन लगाना. उस दिन पता क्या हुआ, मैं मेरे घर से निकली हूँ सोचते मैं फुल मॉडर्न दिख रही हूँ, और मैंने मेरे नोज पे ये पार्ट में फाउंडेशन ही नहीं लगाया था. एंड इट वॉज सो एम्बैरेसिंग टू बी बाई. वी ब्रेक अप, वी किस, वी मेक अप. पता है माई लाइफ हैज बीन गोइंग रियली लाइक हॉट एंड कोल्ड लाइक केटी पेरी. उसके बारे में स्टोरी टाइम में डालूंगी जल्दी, when that person is completely out of my life, because I need to tell my besties everything about me. So now I take some of this foundation of mine. It has a yellow tint to it. मैं इसमें थोड़ा सा बस ये literally कितना सा लेती हूँ मैं, सिर्फ अंडर आई पे लगाती हूँ हल्का सा, because I like my under eye a little bright. Then I take like my translucent powder. Okay, I love it. ठीक है, तो ये मैंने मेरा ट्रांसलूसेंट पाउडर लिया अपना. मैं ये वाला जो ब्रश होता है ना, इससे एकदम लाइटली इधर उधर करती हूँ, सो दैट माई आई डजंट क्रीज अप. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू मेक श्योर दैट योर आईज डोंट क्रीज अप, नहीं तो इट लुक्स ऑल बैड एंड यू लुक लाइक यू डोंट नो मेकअप. ठीक है, आज अगर आप लाइटली अपना मेकअप करो तो आपको रिंकल्स नहीं आते. मेरे केस में ये नहीं होगा, मुझे रिंकल्स बहुत जल्दी आने वाले हैं, क्योंकि मैं 17 साल की उम्र से ये रोज करती हूँ. तो या पता है उन्होंने बोटॉक्स कराया ना, डोंट वरी आई विल टेल यू गाइस. मैं ऐसे झूठ नहीं बोलूँगी कि मैं नेचुरल ब्यूटी हूँ, ठीक है. दिस इज़ नॉट अ वोग वीडियो, दिस इज़ अ रियल वीडियो. आई एम गोइंग टू बी हेटेड बाय एवरीवन, क्योंकि मैं सबको बोलता नहीं बोलती ओ इस बंदी ने तो बोटॉक्स कराया हुआ है, झूठ बोलती है नेचुरल. ठीक है, नाउ इफ यू गाइस वर वंडरिंग डू आई हैव अ कॉन्टोर रूटीन, आई डोंट, आई एम जस्ट नेचुरली लाइक मैं बहुत सुंदर पैदा हुई हूँ, आई कैन नॉट हेल्प इट. ठीक है गाइस, तो व्हाट आई डू इज मेरा ये हुडा ब्यूटी का नियॉन पैलेट है जो टूट चुका है. मैं ना ऑरेंज ब्लश लगाना पसंद करती हूँ, क्योंकि ना आई हैव हर्ड किम कार्डाशियन अप्लाइज लाइक पीच कलर ब्लश. ठीक है, तो मैं भी ऑरेंज लगाती हूँ, तो मैं ना ऐसे लगाती हूँ सिर्फ चीक बॉन्स में. पहले यूज टू अप्लाई लाइक पिंक ब्लश, बट यू नो पिंक ब्लश से मेरे को ज़्यादा ही बंदर दिखती थी, तो आई स्टॉप अप्लाइंग पिंक ब्लश. बट है इंपॉर्टेंट आपके फेस के कैटफिश टूल्स का होता है, ब्लश होता है एंड देयर इज मस्कारा एंड देन देयर इज आई लाइनर. Holy Grail. Okay, these three are the most important things. You can never forget this. Okay, you have to keep them always. It's like lipstick bhool jao, but not these three. मैं waterproof mascara लगाती हूँ. अब मैं waterproof mascara क्यों लगाती हूँ? इसके पीछे में पता एक story है. एक लड़के ने मैं को jacuzzi में pull कर लिया था, ठीक है? और he wanted to see me without makeup, and I was like, you know what, love? I'm just gonna start wearing waterproof makeup. So now I just wear like waterproof shirt. So, you know, a lot of times, मुझे लड़के बोलते हैं, you know, that they like girls to natural beauty, naturally रहती हैं. तो मैं तो बोल देती हूँ, भाई तुम जाओ ना, natural beauty से बात कर, मेरे पास क्यों बैठे हैं? I'm like, bro, don't. I apply like a shitload of mascara, because पता है मेरी एकदम raccoon lashes हैं, तो मैं उनको एकदम मतलब exist ही नहीं करती हूँ मेरी lashes. तो मैं Voldemort जैसी दिखती हूँ अगर मैं mascara नहीं लगाऊँ, like Voldemort with a nose. I think Voldemort would look like me. तो इसके लिए I apply mascara. मैं मेरे आईज में मैं खुद को बहुत सुंदर मानती हूँ. अगर तुमको मैं नहीं लग रही, प्लीज़ अपना चुप रहो, मुंह बंद करके रहो. टैलेंटेड मेरे को पता है, तुम कुछ भी बोलो, मुझे बोलो मैं टैलेंटेड नहीं हूँ, मुझे बोलो मैं बेकार हूँ, मुझे बोलो मुझे कुछ नहीं आता, मैं मान लूँगी. बट मैं लिटरली 10 सेकेंड में अपना लाइनर कर सकती हूँ, एंड मैं लाइनर जो करती हूँ भाई, मेरा लाइनर हमेशा पॉइंट पर लगता है. और अगर आज नहीं लगा, क्योंकि मैं खुद को ये सब जिंक्स कर रही हूँ खुद ही से, सो इट विल बी अ न्यू पेस. ओके, मुझे कोई पूछता ना हाउ डू यू डू योर लाइनर, मैं हमेशा बोलती हूँ भगवान का नाम लो, जय माता दी बोलो और स्टार्ट करो. बस इमेजिन करो कि हाँ जी ऐसा होना चाहिए. बेसिकली मैं एक आय का दिखाती हूँ तुम लोग को, एक ही आय का ट्यूटोरियल दिखाऊंगी, ठीक है? दो थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा. मैं अपने सीक्रेट भी बताना चाहती हूँ. तो ये मैंने लाइनर किया मेरा, और अब मैं ना यहाँ से एक छोटी सी लाइन खींच देती हूँ. लिटरली ऐसा लग रहा है मैं अपना मेकअप कर रही हूँ, बट मुझे ऐसा लग रहा है मेरी एक आँख कहीं और जा रही है और एक आँख कहीं और जा रही है. प्लीज़ भगवान जी ऐसा मत करना. पता है तुम लोग ये सुन नहीं सकते, बट मैं अपना लाइनर कर रही थी और लिटरली मेरा पेट गुड़गुड़ कर रहा था. इट्स लाइक उसको चाहिए अपनी चौथी कॉफी ऑफ द डे. बट मेरा पेट ये समझता नहीं है कि ना स्टार्टअप महंगा है, ठीक है? मैं रोज़ मतलब मैं भिखारी होने वाली हूँ कुछ टाइम में. अब
मैं तुम लुक बनाती हूँ, ये मेरे रियल लिप्स हैं, ठीक है। अब मैं इसको अपने आप को लिप फिलर्स कैसे दूँगी? इसके लिए बेस्ट कॉम्बो होता है पिंक और ब्राउन का, मैं हमेशा यही कॉम्बो रखती हूँ, ठीक है। तो मैंने अपनी लिपस्टिक ली है ना, ये मेरी लिपस्टिक है, ये मैंने लगाई, तुम लोग देख रहे हो मैं कैसे लगा रही हूँ। नाउ आई नो ये अभी वियर्ड लग रहा है, ठीक है, ट्रस्ट द प्रोसेस। मैंने ये मेरी ब्राउन लिपस्टिक लूंगी जो खत्म हो रही है, तो इसके मैं ये ब्रश यूज करती हूँ। मैंने ये ली, दिस इज ऑल आई डू फॉर माई मेकअप। Now you know what, we are going to comb my hair because when you are going to click your passport pictures, please अपने बाल कंघी करके जाना अगर मेकअप कर लिया, और अगर तुमने अपने बाल कंघी नहीं किए, आई एम सॉरी, तुम बहुत कचरा दिखने वाले हो, ठीक है। मेरे से लोग हमेशा मेरा हेयर केयर रूटीन पूछते हैं, मैं बोलती हूँ भाई कुछ भी नहीं है, मेरे बाल इतने लंबे हैं क्योंकि मैं कंघी करती हूँ। बाल मैं ऐसे चलती हूँ रोड पर, सोचते मैं कितनी हॉट डी वाला लग रही हूँ, और पीछे से देखो मेरे बाल कैसे लगता है, लाइक सो सेक्सी ब्रो। मेरी बैक कितनी नॉट हॉट और जस्ट boring, yeah, like my posture is so bad, like I cannot stand seat, like I always do this, like मुझे straight खड़ा ही नहीं रह जाता, it's like poof। मैं तुम लोग को ना इस वीडियो में मेरे सारे सीक्रेट्स बता रही हूँ, अगर तुम लोगों ने फॉलो नहीं किए तो मतलब तुम तो भाई मतलब क्या, पहले तो ना अपने बाल को ये आगे लो, ठीक है, इन बालों को ऐसे कॉम करो, ठीक है, जेंटली बाल है उनको जेंटली रखो, ठीक है, ये लो पीछे कर दो, हो गए लग गए तुम। Now you can also look like me, okay? I think I'm just gonna wear this top only. But like, पता है ये टॉप पहनूंगी तो मैं basically naked लगूंगी, मेरे passport pictures में, so I don't know. But yeah. Bro, I look so hot with makeup on. It's like, why wouldn't a guy want me? Please, Bhagwan. Before I go and click my pictures, जस्ट होल्ड माई हैंड चुके वर्चुअली थोड़ी जान का, एंड अब सब साथ में मैनिफेस्ट करते हैं कि हम लोग को भगवान जी एक बॉयफ्रेंड है जो गीत फ्रॉम आदित्य टाइप है, नहीं गीत फ्रॉम आदित्य पर बनाऊंगा, जो जब भी मैं फ्रॉम आदित्य टाइप है, ठीक है, डोंट जो ऐसा लड़का तो जो मुझे लव स्टोरी गाने का मन करवा है, ब्रूटल या गुड फॉर यू गाने का मन नहीं करे उसके साथ रहकर, यस यस एंड नॉट जॉसलन, ओके चलो बाय, आई लव यू, बाय। So how the pictures turned out, besties, no face tune, no editing, real shit.